आज की कंप्लेन पे गए थे, जो कि कैरियर कंपनी का ये एसी है, जो कि 2 टन का है। इसका पीसीबी जो है खोल के ले गए थे हम, जो कि इसका डिस्प्ले है जो बार-बार ब्लिंक कर रहा था। तो हम पीसीबी तो सही करा के ले आए। पीसीबी सही करा के लाने के बाद फिर हमने इसकी सप्लाई ऑन की कनेक्शन करने के बाद। तो आप देख सकते हो डिस्प्ले फर्स्ट क्लास है। पहले ब्लिंक कर रहा था, डिस्प्ले सही से नहीं दिख रहा था, और उसके बाद हमने इसे लगा दी फर्स्ट क्लास। और ये एसी जो कि बहुत पुराना मॉडल है, 2015 करीबन मॉडल है, जो कि हम इसका मॉडल नंबर वगैरह कुछ ये है पीछे की तरफ। और इसमें गैस 8 22 है। फिर हमने चलाने के बाद फर्स्ट क्लास देखा, इसका कूलिंग वूलिंग फर्स्ट क्लास था।